एम आय डी सी मधील कंपनीत लागलेल्या आगीत सहा कामगारांचा मृत्यू डी सी पी नितीन बघाटे यांची माहिती छत्रपती संभाजीनगर वाळूज एम आय डी सीतील सनशाईन एंटरप्रायजेस कंपनी या कंपनीला रात्री भीषण आग लागली होती या कंपनीमध्ये तेरा कामगार रात्री काम करत होते या आगीमध्ये सहा कामगारांचा मृत्यू झाला असल्याची माहिती डी सी पी नितीन बघाटे यांनी नि दिली आहे काही कामगारांनी झाडावरून उड्या मारून आपला जीव वाचवला असल्याचं कामगारांनी प्रत्यक्ष सांगितलंय ब्यूरो रिपोर्ट तेज मराठी न्यूज कैसे कुछ पता चला ऐसे कुछ मेरे को तो मालूम नहीं पड़ा मतलब उस टाइम नींद में सब था तो जैसे आग लगा मतलब आग लगा सुनाई दिया बाहर आ गया कैसे आग लगा वो मेरे को मालूम नहीं है कितने लोग काम करते और क्या चल रहा था क्या मटेरियल बनाया हैंडल्स बनता है आदमी का सब सुबह हुआ था कल सुबह क्या कहेंगे आग क्या पता कैसा लगा हम लोग बजे बजे काम पर से उठे आप इधर के बजे हम लोग सो गए है उसके बाद तो जो है रात में अचानक जो है एक बैग हम लोग को ताव का जैसा महसूस हुआ एकदम जो है महक लग रहा था तो उठे ना तो देख रहे पूरा में धुआं फैला हुआ तो हम लोग आवाज देते जो है सबको आवाज दिए तो भागो आग लग गया भागो भागो आग लग गया तो हम लोग जो कुछ आदमी छत का ऊपर चढ़ करके झार से पूजा उतरा हम लोग जो ना इसका गेट का ऊपर से छरप करके कूदे दो तो तीन आदमी उसमें मेरा पैर भी देख रहे हैं छिला गया और जो है सो आठ आदमी जो है सो अंतरे में जो है सो छी बाहर में बाहर से गेट हम लोग जो है सो घीच करके तोड़ दिए गेट को तो लेडीज अब बच्चा था दो तो, उन तो लोग को निकाले और जो है सो छ आदमी जो है सो उसी में रह गया अठारह आदमी थे हम लोग अठारह आदमी हाँ उसमें से बारह आदमी निकल गए छह आदमी उसी मर सब एक ही जगह तो। ये पता नहीं हम लोग सो करके थे लेकिन दो बजे नींद टूटा तो पूरा आग लगा हुआ था शायद में आग लगा हुआ था तो जो है सो हम लोग भागे तो जो है सो बाहर से गेट उप तोड़े तो फिर पूरा में आग फैल गया अब कितना बजे आग लगा हम लोग नींद में थे हम लोग को पता नहीं क्या मटेरियल बनता था हां बनता था जॉगर्स बनता है जॉगिट जॉगिट नए हैंड बनता था धागा का ही बनता था लेदर का ही बनता था आपका नाम मेरा नाम मोहम्मद हदर अली एमआईडीसी वाळूज येथे संचलन एंटरप्राइजेस नावाचा एक कंपनी जिथे हँड ग्लोव्हज बनवत होते इंडस्ट्रियल सेफ्टी हँड ग्लोव्हज साधारणतः रात्री एक वाजेच्या दरम्यान तिथे आग लागलेली आहे आणि त्यामध्ये साधारणतः सहा जणांचा मृत्यू झालेला आहे सात जण त्या कंपनीमध्ये किती कामगार आहेत काय रात्री तेरा कामगार होते झोपलेले होते त्यातले सात जण वाचलेले आहेत आणि सहा जण त्यात मृत्यू सात जण ते बाहेर आले आणि सहा जणांचा मृत्यू झाला